हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महिंद्रा की टीयूवी की कार के बारे में। तो इस कार में जो बेसिक प्रॉब्लम है वो वाइट स्मोक की प्रॉब्लम है और गाड़ी में बिल्कुल भी पिकअप नहीं है। तो इसमें मैं चेक करने वाला हूँ इसका टर्बो चार्जर। तो बेसिकली इसका टर्बो चार्जर बिल्कुल फेल हो चुका है, तो वो किस रीजन से फेल हो चुका है वो भी चेक करेंगे। और ये हमें डालने के लिए हमें किस किस प्रोसीजर का ध्यान रखना होता है, ऑयल का, एयर फिल्टर का, वो सारा इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें किस तरह की प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले मैं कार को कर लेता हूँ स्टार्ट। तो कार स्टार्टिंग वगैरह में कोई भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं है और कार में कोई भी किसी भी चेक, इंजन लाइन, किसी भी तरह कोई माल फंक्शन इंडिकेट नहीं है। तो गाड़ी में जो पहली प्रॉब्लम है वो वाइट स्मोक और पिकअप से रिलेटेड है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले इसमें। अब गाड़ी रेस करो। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, रेस कर, छोड़, एक बार और कर, बस। तो जैसे कि आप फ्रेंड्स देख सकते हैं कितना ज्यादा इसमें वाइट स्मोक आ चुका है। वॉलेट खोल। तो मेनली हमें टर्बो चार्जर चेक करने के लिए टर्बो चार्जर हमें चेक करने के लिए सबसे पहले किन किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है कि किस कारण हमारा टर्बो चार्जर फेल हुआ है। तो गाड़ी को बड़े स्टार्ट कर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये इसका मेन टर्बो का डायफ्राम है जो इसकी वीजीडी को ओपन करता है स्टार्ट होने के बाद में। तो गाड़ी रेस कर, बस, छोड़, रेस कर, छोड़, रेस कर, बस, गाड़ी बंद कर दे। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट ओके है। जो इसका डायफ्राम वगैरह था, वैक्यूम मॉड्यूलेटर है, वो सब ओके है, यानी कि इसके वैक्यूम के पाइप कनेक्शन थे वो सारे ऑल ओके हैं। तो फिर भी इसका टर्बो फेल हो चुका है। तो अब इसमें हम चेक करेंगे इसकी मेन जो ऑयल की गेरली वगैरह थी, ये वाले पाइप वगैरह, इसमें से ऑयल पूरा भरपूर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो ये भी हम चेक करेंगे। और साथ ही साथ हम करेंगे इसके टर्बो को रिप्लेस। तो चलते हैं वर्कशॉप की और करते हैं इसके टर्बो को रिप्लेस। तो मैं इसको खोल में भी दिखाऊंगा आपको कि कौन से इसमें, एक्चुअली इसमें ट्विन टर्बो है, एक नीचे इसका छोटा टर्बो लगा हुआ है और ऊपर ये इसमें बड़ा टर्बो लगा है। तो दोनों टर्बो को हम चेक करेंगे, दोनों टर्बो में से देखेंगे कौन सा टर्बो फेल हो चुका है। तो जहां तक मेनली इसमें ऑयल वगैरह आप देख सकते हैं ये आ रहा है यहाँ से भी और इस जगह से भी, आप देख सकते हैं इस जगह से भी ऑयल आ रहा है। तो मेनली इसमें जहां तक ऊपर वाला यानी कि मेन टर्बो इसका फेलियर हुआ है। तो करेंगे हम इसके दोनों ही टर्बो को रिप्लेस। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सबसे पहले हमने निकाला है इसका इंजन ऑयल। तो इंजन ऑयल आप देख सकते हैं बिल्कुल ग्रीस हो चुका है। तो ये इसमें किसी भी तरह का कोई लिक्विड परफॉर्मेंस नहीं रह चुका है। तो ये बहुत ज़्यादा यानी सर्विस इसकी लेट हो चुकी है, तो जिसके कारण इसका जो इंजन ऑयल था पूरा ग्रीस हो चुका है। तो ये अभी मैंने चेक किया। तो गाड़ी के मैंने और ऑनर से पता किया तो गाड़ियों ने पता लगभग 18 से 20 हज़ार किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है। तो ये आप देख सकते हैं इसके जो ऑयल चैम्बर का बोल्ट था उस पर भी काफ़ी ज़्यादा कार्बन वगैरह डिपॉजिट हुआ है। तो मेनली जो इसमें एक प्रॉब्लम हमें रीज़न जो मिला है टर्बो फेल होने का, इसका इंजन ऑयल है, जिसके कारण उसने जो टर्बो के जो शाफ्ट थी उसको काट दिया। और दूसरा कारण हमें ये मिला, आप देख सकते हैं इसका एयर फिल्टर सर्विस ज़्यादा लेट होने के कारण कितनी ज़्यादा इसमें डस्ट यानी कि मट्टी इकट्ठी हो चुकी है। ये इसका एयर फिल्टर, तो आप देख सकते हैं इसमें कितना ज़्यादा डस्ट इकट्ठा हो चुका है। तो मेनली इसकी जो टर्बो फेलियर होने की वजह है वो इसकी सर्विस लेट होने की वजह से इसमें इसका टर्बो फेलियर हुआ है। तो इसमें हम करने वाले हैं साथ ही साथ इसकी सर्विस यानी कि सारे फिल्टर चेंज और इंजन ऑयल वगैरह चेंज और इसका टर्बो चार्जर चेंज। तो जैसे कि आप फ्रेंड्स देख सकते हैं ये इसका ऑयल फिल्टर, ये इसका फ्यूल फिल्टर और ये इसका एयर फिल्टर। तो महिंद्रा के जेन्युइन तीनों फिल्टर मैं इसमें चेंज करने वाला हूँ और करने वाला हूँ इसमें मोबिल कंपनी का मैं मोबिल यूज। तो जैसे कि आप फ्रेंड्स देख सकते हैं, तो सबसे पहले हम कर लेते हैं इसके एयर फिल्टर को अच्छे से क्लीन। तो ये आप देख सकते हैं रस्ट, इस वजह से मैं इसके एयर फिल्टर को अच्छे से क्लीन करके ले लेता हूँ। तो इसमें जितना भी कार्बन वगैरह, मिट्टी वगैरह थी, जितना भी डस्ट पार्टिकल थे, सारा मुझे अच्छे से क्लीन करके लेने होंगे। तो ये सब क्लीन करने के बाद मैं इसमें इसका न्यू एयर फिल्टर पैक कर लेंगे। उसके बाद में हम खोलेंगे इसका टर्बो चार्जर।
तो टर्बो चार्जर खोलने से पहले हमें खोलना होगा इसका नीचे से कैटालिटिक कन्वर्टर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें कितना ज़्यादा साइलेंसर में इसका इंजन ऑयल भरा हुआ है। तो ये सब मुझे खोल के लेके अच्छे से क्लीन करके लेना होगा। तो ये आप देख सकते हैं इसमें कितना ज़्यादा इंजन ऑयल लाके भर चुका है। तो इसको मैं बाहर निकाल के इसको करूँगा अच्छे से प्रेशर पे, वाटर प्रेशर पे इसको क्लीन। और ये कैटालिटिक कन्वर्टर हटाने के बाद में मुझे टर्बो को खोलने के लिए भी काफ़ी आसानी होगी, क्योंकि मुझे काफ़ी स्पेस मिल जाएगी मुझे। तो कैटालिटिक कन्वर्टर हमारा खुल चुका है। तो इसको निकालने के लिए हमें नीचे को हल्का सा, थोड़ा ये डिफ़िकल्ट है, थोड़ा सा टाइट निकलता है, बट निकल जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं कैटालिटिक कन्वर्टर आसानी से निकल चुका है। तो अब मुझे इसमें काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाएगा खोलने के लिए टर्बो को। तो जैसे कि आप देख सकते हैं पूरा एरिया हमारा यानी कि फ्री यानी खाली हो चुका है। तो अब चलते हैं इसमें गाड़ी में ऊपर की साइड। तो जैसे कि आप फ्रेंड्स देख सकते हैं अब हम ऊपर की साइड आ चुके हैं। तो हमें खोलने होंगे इसमें जो मेन ऑयल के इसके पाइप थे वो दोनों बेंजो, और खोलने होंगे हमें इसके एग्जॉस्ट बोल्ट के सारे बोल्ट। तो ये 14 mm का एक बोल्ट होता है, ये बेंजो हमें खोलना होता है। और ठीक इसी के नीचे ट्विन टर्बो, इसका ट्विन टर्बो लगा होता है, उसमें भी एक 14 mm का एक बेंजो बोल्ट लगा होता है, वो भी हमें खोलना होता है। तो ये खोल कर मैं इसको पीछे को हटा देता हूँ। अब खोलूँगा मैं इसका नीचे का बेंजो बोल्ट। तो ये इस जगह लगा होता है। तो ये खोलने के बाद में हमें खोलने होंगे इसके एग्जॉस्ट के 12 नंबर के सारे बोल्ट, और टर्बो को निकालना होगा बाहर। फिर टर्बो चार्जर में चेक करेंगे इसका ट्विन टर्बो यानी कि नीचे का ट्विन टर्बो ख़राब हुआ है या ऊपर का मैन ही टर्बो ख़राब हुआ है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं दोनों बेंजो वाल्व खोल चुके हैं। तो इसका जो मैन जो पाइप था वो मुझे हटाने के लिए, पीछे को हटाने के लिए इसका खोलना होगा ये वेस्ट गेट वाल्व। तो 10 नंबर की चूड़ी से मैं इसको नट को खोल दूँगा और उसका वेस्ट गेट वाल्व को यहाँ से हटा दूँगा, ताकि मेरा जो ये आगे की साइड आप देख सकते हैं जो बेंजो बोर्ड लगा था उसमें, ये पाइप मेरा आसानी से पीछे की ओर हट जाए। तो इसमें दो वेस्ट गेट के दो हमें वैक्यूम के दो नट इधर की साइड से खोलने होते हैं ताकि ये पीछे को हट जाए। तो मेनली जो गाड़ी में जो प्रॉब्लम मिली है हमें वो इसके काफ़ी ज़्यादा सर्विस लेट होने की वजह से इसमें दोनों टर्बो इसके फेलियर हुए हैं। जैसे कि आप देख चुके हैं पहले इसके एयर फिल्टर में कितनी ज़्यादा डस्ट यानी कि मिट्टी भर चुकी थी। गाड़ी लगभग 20 से 22 हज़ार समथिंग चल चुकी है। तो गाड़ी अपनी समय पर ही सर्विस कराएं, गाड़ी को बिल्कुल भी सर्विस को लेट ना करें, खास करके डीजल गाड़ी, क्योंकि डीजल गाड़ी में हमारी बहुत से EGR वगैरह बहुत से कंपोनेंट्स ऐसे होते हैं जिसमें कार्बन जाने की वजह से गाड़ी में ब्लैक स्मोक, पिकअप प्रॉब्लम बहुत सी सारी दिक्कतें आती हैं। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं टर्बो चार्जर मैंने बाहर निकाल लिया। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी जो कोर थी यानी कि इसकी जो फिन्स थे वो पूरी तरह से कट चुके हैं बुश इसके। तो इसमें मेनली जो ख़राब हुआ है वो हमारा ऊपर वाला इनके अपर टर्बो ख़राब हुआ है। तो मेनली हम इसमें करने वाले हैं पूरा ही सेट इसका ट्विन टर्बो चेंज सेटअप। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें कितनी ज़्यादा प्ले आ चुकी है, तो जिसके कारण यहाँ से ये ऑयल लीक कर रहा था। तो ये है इसका ऑयल ट्विन टर्बो और ये है इसका न्यू। ये न्यू नहीं, बेसिकली मैंने सेकंड हैंड में परचेज़ किया है, क्योंकि न्यू तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है, लगभग 75,100 यानी 75,000 रुपये के समथिंग है। तो ये मैंने सेकंड हैंड में लिया है। तो ये काफ़ी अच्छी कंडीशन का है, मैं परचेज़ किया, हमने वारंटी के साथ में इसको परचेज़ किया है। अगर इसमें किसी भी तरह की कोई दिक्कत होती है हम इसको रिटर्न करेंगे। तो ये बिल्कुल ऑल ओके है। बाकी इसको गाड़ी पर लगाने के बाद में इसकी परफॉर्मेंस का पता लगेगा कितना कैसा पिकअप है, वाइट स्मोक तो नहीं है। बाकी तो इस लगाने के बाद में ही चेक करेंगे इसको। तो ये बिल्कुल ठीक है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मेनली जो इसमें एक दिक्कत है वो इसका डायफ्राम ऊपर से थोड़ा सा डैमेज है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ अभी। तो ये इसका पुराना टर्बो। तो ये इसके कुछ ऑयल के नीचे रिटर्न पाइप हमें खोल के लगा के लेने होंगे इस वाले टर्बो में, तो जो इसमें नहीं है।
और मेनली जो इसमें प्रॉब्लम है आप देख सकते हैं, ये इसका डायफ्राम जो गाड़ी के साथ वाला टर्बो का है, और ये इसका जो मैंने टर्बो मंगाया इसका ये ख़राब है। तो ये मैं डायफ्राम इसका इसमें खोल के डाल दूँगा ताकि मेरा ये जो ये डायफ्राम ख़राब है ये ठीक हो जाए। तो ये टर्बो हमारा पूरा कंप्लीट होने के बाद में हम इस टर्बो को लगा देंगे गाड़ी में अंदर की ओर अच्छे से। तो ये पोर्शन सारा मुझे क्लीन करके अच्छे से लेना होगा। तो ये सब सारा कंप्लीट होने के बाद में अब बारी आती है इसमें इसका इंटरकूलर क्लीन करने की। तो जैसे कि आप फ्रेंड देख सकते हैं, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा इंजन ऑयल भर चुका है। तो ये भी सब मुझे अच्छे से वाटर पंप से सारा अच्छे से क्लीन, पहले डीजल डालकर फिर वाटर से इसको अच्छे से क्लीन करके लेना होगा। और साथ ही साथ हम करेंगे इसका कैटालिटिक कन्वर्टर को भी क्लीन। तो दोनों चीज़ें क्लीन करने के बाद में फिर लगाएंगे मैं अच्छे से। और गाड़ी में हमने फ्यूल फिल्टर वगैरह, ऑयल फिल्टर वगैरह सब कुछ लगा दिया है। तो ये आप देख सकते हैं, मैं इसको वाटर से अच्छे से कैटालिटिक कन्वर्टर को क्लीन करके ले लेता हूँ। क्लीन करने के बाद में हम लगाएंगे इसको गाड़ी में अच्छे से हवा वगैरह मारकर, फिर करेंगे गाड़ी को स्टार्ट। क्योंकि इसमें भी काफ़ी ज़्यादा इंजन ऑयल हमारा आके भर चुका था, जिसके कारण गाड़ी में जब मैं स्टार्ट करता तो गाड़ी बहुत ज़्यादा देर तक इसमें वाइट स्मोक करती। तो बेसिकली भी अभी मुझे ये लगाने के बाद में गाड़ी लगभग 50 से 60 किलोमीटर रन करनी पड़ेगी, ताकि जो इसके साइलेंसर में पहले से इंजन ऑयल भर चुका है वो सब क्लीन हो जाए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें कितना इंजन ऑयल निकल रहा है। तो ये दोनों पार्ट क्लीन होने के बाद में हम लगाएंगे इसको गाड़ी में। और जिन दोस्तों ने अभी चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह मैं अब आपके लिए वीडियो लाता रहता हूँ। दबा के लाइक शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इंटरकूलर हमारा अच्छे से क्लीन हो चुका है। तो इसको अच्छे से ऊपर से ही वॉश कर लेते हैं, ताकि ऊपर जो इसमें मट्टी वगैरह रस्ट वगैरह थी वो भी सब अच्छे से क्लीन हो जाए। तो बेसिकली इसमें जो काम जो करता है, जो टर्बो से आने वाली जो इनटेक यानी कि एयर होती है उसको ठंडा करने का काम करता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कंबस्शन एरिया में जाए और ज़्यादा से अच्छा हमें फ्यूल इकोनॉमी यानी कि अच्छे से अच्छी पावर हमें मिले। तो ये है इसका कैटालिटिक कन्वर्टर, जो कि निकलने वाली एग्जॉस्ट गैस है गैसों को करता है। तो इसमें हम अच्छे से मारेंगे हवा। और जितना भी पानी इसमें पहले भर चुका है वो अच्छे से करेंगे, निकालेंगे। तो ये ऐसा कैटालिटिक कन्वर्टर जो कि निकलने वाली हमारी एग्जॉस्ट गैसें होती हैं उसको फ़िल्टर करने का काम करता है, ताकि कि जिससे पर्यावरण में ज़्यादा प्रदूषण ना फैले। तो ये भी मैं अच्छे से क्लीन कर लेता हूँ। तो वो सारा कुछ कंप्लीट करने के बाद में अब बारी आती है इसमें इसका इंजन ऑयल फिल करने की। तो इसमें मैं डालने वाला हूँ मोबिल कंपनी का इंजन ऑयल 5W30। तो ये 3 लीटर का एक पैक है, तो इसमें मैं डालने वाला हूँ 2 यानी कि 6 लीटर इंजन ऑयल। तो ये इंजन ऑयल हमारा लगभग 10 से 12 हज़ार किलोमीटर रिकमेंडेड रहेगा। उसके बाद में इसकी करेंगे हम नेक्स्ट सर्विस। तो ये दोनों इंजन ऑयल डालने के बाद में हम निकालेंगे इसकी फ्यूल फिल्टर से एयर निकालने के बाद में गाड़ी को करेंगे स्टार्ट। तो ये दूसरी गैलन खोल ली है, इसको फिल करते हैं। बाकी इसका ऑयल फिल्टर वगैरह, एयर फिल्टर वगैरह सारा कुछ कंप्लीट करके ले लिया है, डीजल फिल्टर वगैरह। तो करते हैं इसके लेवल को चेक इंजन ऑयल के। तो ये इसकी ऑयल डिपिस्टिक, तो ऑयल डिपिस्टिक को अंदर की एक बार डालेंगे एक बार और चेक करेंगे इसका ऑयल का लेवल। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ऑयल का लेवल इसका लगभग पूरा हो चुका है। तो लगभग हमें 100 से 150 लगभग 200 ml इंजन ऑयल और चाहिए, तो वो इसमें टॉकअप कर दूंगा मैं। तो ये सारा प्रोसीजर कंप्लीट करने के बाद में इसका कूलेंट वगैरह सब कुछ ऑल ओके है। तो अब हम करने वाले हैं इसकी एयर ब्लीड। तो एयर ब्लीड करने के लिए हमें इसका डीजल फिल्टर से खोलनी होती है ये टी। लगा दो। इसमें आपको किसी प्लायर की मदद की
ज़रूरत नहीं है, आपको हाथ से ही खोल लेनी है और लगाना होता है हमें गाड़ी का स्विच। जैसे कि आप देख सकते हैं, जब तक इसमें बबल आएंगे, बबल आने के बाद में जब तक इसमें बिल्कुल क्लीन डीजल ना आ जाए तब तक इसको खुला रहने दें। जब क्लीन डीजल आ जाए तो इसको वापस उसी जगह पर टाइट कर दें। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा इसमें बबल एयर आ रही है। लगा काट के तो इसमें जब तक क्लीन डीजल ना आ जाए तब तक इसको निकलने दें। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें क्लीन यानी कि बिल्कुल फ्रेश डीजल आ चुका है, किसी भी तरह की एयर नहीं है। तो अब गाड़ी को करेंगे हम स्टार्ट। चल स्टार्ट कर, अंदर बैठ के क्लच न्यूट्रल करके स्टार्ट कर लो। स्टार्ट कर। तो अब हम करेंगे गाड़ी को स्टार्ट। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं गाड़ी हमारी परफेक्टली स्टार्ट हो चुकी है। किसी भी तरह की गाड़ी में साउंड की किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। तो गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है और साथ ही साथ अब चलेंगे गाड़ी के रोड टेस्ट पर। तो गाड़ी को चलाएंगे लगभग 40 से 50 किलोमीटर रन। और जो इसमें वाइट स्मोक की प्रॉब्लम थी, जो इसके साइलेंसर में पहले काफ़ी ज़्यादा इंजन ऑयल जमा हो चुका है, स्टोर हो चुका है, उसको हम जलाएँगे। तो साथ ही साथ मैं आपको दिखा देता हूँ अपने वर्कशॉप में जो भी सारी मतलब काम से रिलेटेड गाड़ियाँ खड़ी हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ आज। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये एक मारुति की बलिनो का है जो आगे से एक्सीडेंटल हो चुकी थी। तो इसमें हम काफ़ी ज़्यादा एयरबैग वगैरह सारा कुछ रिप्लेस कर रहे हैं। ये मारुति की स्विफ्ट डिज़ायर न्यू मॉडल पेंट होने के लिए आई पूरी। ये टाटा की नेक्सॉन, पूरी महिंद्रा की बोलेरो, ये टाटा की नेक्सॉन, इसमें फ्रंट बम्पर वगैरह का काम था। ये सारा कुछ हो चुका है, बाकी पेंट होना बाकी है। तो ये हमारा डिवाइन कार सर्विस, वेलकम टू डिवाइन कार सर्विस। तो आपको हमारे लिए तो फ्रेंड्स सारा कुछ इसका कंप्लीट टर्बो चार्जर वगैरह, इंजन ऑयल फिल्टर, फ्यूल फिल्टर, एयर फिल्टर सारा कुछ चेंज करके ले लिया है। तो अब मैं इसको गाड़ी को ले जाने वाला हूँ रोड टेस्ट पे। तो जैसे कि आप फ्रेंड्स देख सकते हैं इसमें सर्विस रिमाइंडर की लाइट भी ऑन है, तो इसको भी मैं रिसेट करने वाला हूँ। तो इसके ऊपर मैं एक वीडियो भी बना चुका हूँ जो आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो इसको रिसेट करने का एक सिंपल सा स्टेप है। सर्विस लैंप को सबसे पहले आपको करना होता है स्विच इग्निशन ऑफ, ये वाला बटन दबा कर रखिए। स्विच इग्निशन ऑफ करने के बाद को आपको ये वाला बटन हाँ दबा करो प्रेस करके रखना होता है। उसके बाद में आपको स्विच इग्निशन करना होता है ऑन 3 से 4 सेकंड बाद। उसके बाद में आपको ये बटन छोड़ देना, छोड़ दो बस। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सर्विस का लैंप था, इंडिकेटर था, वो जा चुका है प्रॉपर। एक बार मैं आपको स्विच इग्निशन ऑफ, स्विच इग्निशन ऑन और कार को कर लेता हूँ मैं स्टार्ट। तो आप देख सकते हैं सर्विस का लैंप था वो जा चुका है। तो गाड़ी हमारी 76,371 किलोमीटर चल चुकी है। तो गाड़ी को मुझे लगभग 50 से 60 किलोमीटर चलाना पड़ेगा। जो इसके सिलेंसर में इंजन ऑयल पहले जा चुका है उसको मुझे पहले जलाना पड़ेगा, फिर मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी की परफॉर्मेंस। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पहले गाड़ी हमारी 76,371 किलोमीटर थी, तो अब ये 76,394 किलोमीटर हो चुकी है। तो गाड़ी मैंने लगभग 24 किलोमीटर रन कर दी है। तो अब मैं इसको दिखाने वाला हूँ आपको जो पहले वाइट स्मोक की प्रॉब्लम थी, तो वो चेक करते हैं अब इसको। हाँ रेस कर, रेस कर। रेस कर, रेस बात छोड़ दे, रेस कर। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पहले जो वाइट स्मोक की प्रॉब्लम थी, तो ब्लू स्मोक की वो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिक्स हो चुकी है। तो इस गाड़ी में इतना ही था।